हेलो, मेरा नाम विजय पटेल है। मैं पहले श्वास लेने में बहुत तकलीफ होती थी, खराटे बहुत आते थे पहले। मैंने उसके दवाई पहले करवाया लेकिन कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। फिर यहाँ आके डॉक्टर विकास अग्रवाल के पास आके मैंने उसका ट्रीटमेंट किया। और अभी मेरा 2 हफ्ता ही हुआ है ट्रीटमेंट किया वो उसका। लेकिन अभी जो पहले नींद नहीं आती थी, अभी नींद एकदम अच्छी तरीके से आती है। और कोई नाक में जो थोड़ा प्रॉब्लम था पहले, अभी कुछ प्रॉब्लम भी नहीं, एकदम एकदम सॉफ्ट हो गए नाक भी। और ऐसे अच्छी तरह से नींद भी आने लगी है। और खराटे तो एकदम बंद हो गए अभी।